चलो आओ कट करना तो इधर जाना हाँ उधर से ना उधर से उजाला आएगा क्या बात कर रहे हैं
है ना कितना चिवड़ा? 10 का 300 ग्राम। हाँ 20 का 700 ग्राम, 30 का 900 ग्राम। क्या वो नहीं बार में डालो। रुक जा पहले ये तो ड्रैकुला है क्या? तो बाहर आ गए मेरे। हाँ ड्रैकुला है ये रुक लेके जा, खाना लेके जाना जा। देखना ऐसा बाहर गिर जाएगा डीजल और आगे इसे क्वार्टर में पूरा पलटी मार लेना। दे भाई इसको 700 ग्राम। इसके देखो ना अंदर कचरा होगा इसके अंदर। डीजल डीजल इसको घुमाओ तो रोटर को घुमाओ, घूम रहा है जी। इसमें डालो, लाठी जल लाओ। ये नीचे लग रहा है ना तो कैसे घूमेगा वो? बस रुक गया, नीचे टच हो रहा है ना, अब घुमा, अब घूमेगा। इधर तो घुमा, ये घूम रहा है। क्या हो रहा है भाई? लग रहा है क्या पिस्टन टूटा है क्या? अभी लग तो रहा है पिस्टन टूटा है, टूटा है। ये मगज मारी है, पिस्टन टूटने फंस जा रहा है जाके इधर ही। हटाओ ना, हट। मारना उधर, मारना बस बस। ये काम कर, हो गया ना? कर ले कल का फ्लोर मार, इसको ऑयल पलटे मार लेना डीएल में। हाँ और क्या करेगा, उसको लेके ब्लोर मार उधर। साफ करना क्या? ऑयल है, ऑयल है। कुपी ले लेना, कुपी कुपी, एक कुपी दे उसको। पिस्टन टूट गया, पिस्टन उसका भी टूटा था ना। पिस्टन साला चेंज कैसे होगा?
साफ फ्लोर मार